आज हमारे पास है IS 2007, 2008 और GS। इसका हम इनटेक खोल रहे हैं क्योंकि इसमें एक मसला आ रहा है। इसका ना तो चेक इंजन लाइट ऑन हो रहा है, ना इसका बैटरी का लाइट आ रहा है क्लस्टर के अंदर, और इंजन इग्निशन स्विच ऑन होता है लेकिन स्टार्टर काम नहीं करता है, इंजन घूमता नहीं है, इसका स्टार्टर काम नहीं कर रहा है और चेक इंजन लाइट भी नहीं आ रहा है। तो आज हम बताएंगे कि इसका कॉमन फेलियर कहाँ पे आता है। अगर आपके पास भी ये इशू है तो सबसे पहले आपने इस सेंसर को देखना है। तो जब हम आपको दिखाएंगे, इसका लोकेशन भी बताएंगे, इसका नाम भी बताएंगे। तो इनटेक हमने निकाल दिया है, ये इसका इनटेक रहा। तो यहाँ पे आता है फ्यूल लाइन में एक सेंसर लगा होता है, उसको कहते हैं फ्यूल प्रेशर सेंसर। ये इसका लोकेशन है, फ्यूल प्रेशर सेंसर। ये जब शॉर्ट होता है तो ये शॉर्ट हो जाता है ग्राउंड के साथ, तो इसका पूरा सिस्टम काम छोड़ देता है। इसका अंदर 5 वोल्ट का इलेक्ट्रिक आता है, वो शॉर्ट हो जाता है ग्राउंड के साथ। तो इसका कैम सेंसर और क्रैंक सेंसर, ये सब इसमें इसका जो इलेक्ट्रिक है वो सब शॉर्ट हो जाता है। तो ये इसका लोकेशन है। फ्यूल लाइन में लगा होता है, तो ये सेंसर है। अभी हमने खोल दिया है। और हमारे पास यूज वन सेंसर है। अभी हम इसमें फिक्स करते हैं यूज वन सेंसर। यहाँ पे इसका लोकेशन है। तो इसमें एक फॉल्टी सेंसर है, एक हमारे पास यूज वन पड़ा है, उसको हम फिक्स करेंगे। इसमें टोटल 3 वायर है। तो अब हमने फिक्स किया, गाड़ी बिल्कुल सही हो गया, स्टार्ट हो गया है। तो ये सेंसर में फॉल्ट आता है। पहले चेक इंजन लाइट भी नहीं आ रहा था और गाड़ी क्रैंक भी नहीं हो रहा था, तो स्टार्टर भी काम नहीं कर रहा था। तो गाड़ी अभी बिल्कुल बराबर है।